लिखते हैं 17 नंबर। यहाँ पे ई तथा एफ किसी समांतर चतुर्भुज ABCD के भुजा DC तथा AD पर स्थित दो बिंदु हैं। देखिए यहाँ पे आपका ई तथा एफ, सॉरी मैंने डी तथा एफ बोल दिया, ई तथा एफ जो है देख रहा हो यहाँ DC पर स्थित है और AD पर यहाँ पर स्थित है। समांतर चतुर्भुज ABCD की भुजाओं यहाँ पे DC और AD पर स्थित है। तो हमें दिखाना है कि एरिया ऑफ AEB इसका क्षेत्रफल बराबर होगा BFC के, BFC इन दोनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल आपस में बराबर होगा। चलिए देखते हैं, दिया है हमारे पास क्या, तो E तथा F समांतर चतुर्भुज पैरेललोग्राम ABCD की भुजाओं DC तथा AD पर स्थित बिंदु है, ठीक है। अब देखिए क्या कर रहा है, तो सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें कि एरिया ऑफ ट्रायंगल AEB बराबर हो जाएगा एरिया ऑफ ट्रायंगल BFC के, ठीक है। AEB बराबर हो जाएगा BCF, इन दोनों का क्षेत्रफल आपस में बराबर होगा। चलिए तो इसका प्रमाण देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल सा है। चलिए देखते हैं, हम लोग जानते हैं, यहाँ लिख देते हैं कि एक ही आधार तथा एक ही समांतर के बीच बने त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का आधा होता है। समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का आधा होता है, ये हम लोग पढ़े हैं। तो देखिए अगर मैं इस आधार AB को लूं तो यहाँ पे देखो AB आधार पर यह ABCD भी बना है और AEB भी बना है, यह त्रिभुज। तो इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होगा AEB का वह आधा हो जाएगा किसके, समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल के, यानी 1/2 हो जाएगा एरिया ऑफ पैरेललोग्राम किसके, ABCD के। तो इस तरह से लिख देते हैं एरिया ऑफ पैरेललोग्राम ABCD, ऐसे लिख सकते हैं ना। चलिए क्योंकि दोनों का एक ही आधार है और एक ही समांतर AB समांतर DC के बीच स्थित है। उसी तरह से अगर मैं आधार BC को ले चलूं तो इस त्रिभुज BFC का जो क्षेत्रफल होगा इस समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का आधा हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं कि एरिया ऑफ ट्रायंगल BFC बराबर में 1/2 ऑफ एरिया ऑफ पैरेललोग्राम ABCD हो जाएगा ना, समीकरण 2। तो यहाँ लिखेंगे समीकरण 1 तथा 2 से। तो यहाँ से देखो इसका क्षेत्रफल आधा है, इसका भी क्षेत्रफल आधा है पैरेललोग्राम ABCD के, तो ये दोनों आपस में बराबर होते, ये भी तो आपस में बराबर हो जाएगा ना। इसलिए एरिया ऑफ ट्रायंगल AEB बराबर हो जाएगा एरिया ऑफ ट्रायंगल BFC के। ये हमारा प्रमाणित हो गया। चलते हैं लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। चलिए क्वेश्चन